हेलो गाइस, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ काफ़ी अच्छे होंगे। मैं आप लोग को ये जेडेक्स सिरप जो ड्राई कफ रिलीफ मतलब सूखी खांसी के लिए आता है, और ये सूखी खांसी बहुत अच्छा काम करता है। मैंने खुद इसका इस्तेमाल किया है और ये डॉक्टर रेड्डी कंपनी से आता है, इधर देखिए। और इसकी प्राइस है 179। आपको रिटेल दुकान में